15 अप कराची एक्सप्रेस रायविंड रेलवे जंक्शन पर अप्रोच मनाते हुए लेट पर है 9031। 2 घंटे और 12 मिनट लेट है आज 15 अप कराची एक्सप्रेस। इंडिया वाड़ी है इंडिया वाड़ी है। इंडिया वाड़ी है वो। हाँ वो रिटर्न दिख रहा है इंडिया वाड़ी। 9031 लीड पर है आज। दो घंटे 12 मिनट लेट 15 अप कराची एक्सप्रेस रायविंड रेलवे जंक्शन पर अप्रोच मनाते हुए